हिमाचल में आके ये तो मैंडेटरी है। शांगढ़ से निकल के हम पहुंच गए सीधे रिवर राफ्टिंग करने। कसौल पहुंचना था पर एडवेंचर उससे भी ज्यादा जरूरी है, और इस ठंडे पानी ने तो मजा और ही बढ़ा दिया। राफ्टिंग खत्म होते ही हम पहुंच गए सीधे कसौल, और ये शहर की वाइब भी अलग है। Next up, we are exploring Manikaran. Follow and stay tuned for episode 6.